स्वागत है दोस्तों आपका अनीस हेल्थ यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम चुप एलएस सिरप के बारे में जानकारी लेने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल के बटन को ज़रूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं चुप एलएस सिरप के बारे में जानकारी। दोस्तों चुप एलएस सिरप में लिवोसॉल्बिटामोल सल्फेट, अमरोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गोइनफेंशन डाला हुआ है और ये अबाउट कंपनी का ब्रांड है और ये 100 ml के पैक में मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। 100 ml की प्राइस की बात करें तो 102 रुपये 24 पैसे इसकी प्राइस हो जाती है। चलिए अब हम इसके यूजेस देख लेते हैं। यूजेस देखने से पहले मैं आपको बता दूं, ये है तो शेड्यूल एच ड्रग है, इसलिए आपको इसको तो अपने डॉक्टर की सलाह के बाद ही इस्तेमाल करना है। उसी के साथ साथ ये तो डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पर भी आपको मिल सकता है। अब हम इसके यूजेस देखेंगे। दोस्तों इसके इस्तेमाल की अगर हम बात करें तो सामान्य ज़ुकाम, खांसी, छाती में खून का इकट्ठा हो जाना या फिर बलगम जम हो जाना, नाक बंद हो जाना, नाक बंद है तो सर्दी के कारण हो सकती है। उसी के साथ साथ अस्थमा वाले खांसी में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सिगरेट बीड़ी पीने के बाद जो खांसी आती है उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्रोंकाइटिस में इसका इस्तेमाल, श्वास तंत्र के संक्रमण यानी कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ साथ एलर्जी वाली खांसी में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट देखेंगे। दोस्तों जैसे इसके कुछ यूजेस है वैसे ही इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है, इसलिए आप इसको जब भी इस्तेमाल करें तो अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। तो चलिए इसके साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं। चक्कर आना इसके साइड इफ़ेक्ट में एक है, मतली उल्टी होना, भूख में कमी हो जाना, पेट दर्द होना, मुंह का सूखना, ये इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट है। दिल की धड़कन तेज़ हो जाना, उसी के साथ साथ त्वचा पर चकत्ते आ जाना। और अगर कभी हम इसकी एलर्जी की बात करें, एलर्जी के टाइम पे जो उसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, चकत्ते आना, आँखों या चेहरे, होंठ, मुंह या ज़ुबान पर सूजन हो जाना, ये इसके कुछ एलर्जी वाले साइड इफ़ेक्ट है। सांस लेने में कमी होना, ये इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट में आता है। अब हम इसके डोज की बात कर लेते हैं। तो 5 ml दिन में से 2 बार इसको आप बड़े व्यक्ति में यानी कि अडल्ट पर्सन में दे सकते हैं। डोज के सिलसिले में आप अपने डॉक्टर की राय भी ले सकते हैं। डॉक्टर के कहने के मुताबिक इसका डोज आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दोस्तों ये था एक छोटा सा रिव्यू चुप एलएस सिरप के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल के बटन को ज़रूर दबा दें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ।